Hello students, welcome to my channel, and this is your new chapter which is Animal Kingdom. My first question arises here that what you called and whom you call an animal, and what is the first condition to become an animal? The first condition to become an animal should be what? Correct? The first condition for becoming animal is multicellularity. कोई भी एनिमल तब तक नहीं कहा जा सकता जब तक वो मल्टी सेलुलर नहीं होता. बहुत छोटा सा एग्जाम्पल है. अगर मैं सिंपली आपसे पूछ लूँ कि सपोज़ आपके सामने मैंने दो ऑर्गेनिज्म दिए. एक मैंने दिया अमीबा, जो कि आप अच्छी तरह जानते हैं. अमीबा, अ सेल हैविंग दिस न्यूक्लियस, हैविंग नो पर्टिकुलर शेप, एंड वन इज बैक्टीरिया. Nucleus is embedded, basically scattered. This is a kind of bacteria, right? I am just making bacteria some kind of filaments. Lophotrichus, Amphitrichus will study about the bacteria. So which one of the following, which one of these two is an animal? Answer is none. ये दोनों ही एनिमल जैसे दिखते ज़रूर हैं, लेकिन ये एनिमल है नहीं. इनकी सारी प्रॉपर्टीज़ एनिमल जैसी थोड़ी बहुत दिखती ज़रूर होंगी, लेकिन है नहीं. हाँ, ये मूव करते हैं, सब कुछ करते हैं. आप प्लांट्स को क्या बोलते हो? प्लांट्स ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो मूव नहीं करते, राइट? जबकि वो ऑर्गेनिजम्स लिविंग ऑर्गेनिज्म में आते हैं. लिविंग में दो चीज़ें आती हैं, प्लांट्स और एनिमल्स. एनिमल्स कुछ ऐसे भी थे जिनको हमने पहले एक कैटेगरी में रखा था, जिसको नाम दिया था प्रोटोजोआ. एनिमल्स में जब सबसे पहले क्लासिफिकेशन किया गया था तो उनमें प्रोटोजोआ, प्रोटो मीन्स प्रिमिटिव, बहुत पुराने एनिमल्स रखे गए थे. सिंगल सेल को एनिमल कैटेगरी से हटा दिया गया है. सिंगल सेल शुड नॉट बी कंसिडर्ड इन एनिमल्स, राइट? सो टू बिकम एन एनिमल, ऑर्गेनिज्म मस्ट हैव मल्टी सेल्स. खूब सारे सेल्स होने चाहिए. ओके, चलें हम बात करें और बाकी प्रॉपर्टीज़ होंगे एनिमल्स की. डिस्कस करते हैं बेसिस ऑफ एनिमल क्लासिफिकेशन. कैसे हम डिफाइन करें कोई पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म एनिमल है या नहीं है. With over 1 million animal species on our Earth, it would be difficult to categorize them into different groups. However, with the help of basic fundamental features such as level of organization, लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में हम स्टडी करते हैं हाउ मेनी टाइप्स ऑफ टिश्यूज और सेल्स आर देयर. मीन्स इट इज़ अ काइंड ऑफ सेलुलर ऑर्गेनिज्म, टिश्यू लेवल ऑर्गेनिज्म और ऑर्गन सिस्टम. लाइक ह्यूमन बॉडी इज ए कॉम्प्लेक्स्ड ऑर्गन सिस्टम बॉडी. टिश्यू मीन्स नॉट डिफाइंड ऑर्गन्स बट टिश्यूज. सेलुलर मीन्स मल्टी सेल्स. देयर आर मल्टी सेल्स बट डू नॉट परफॉर्म एनी पर्टिकुलर फंक्शंस. सो टू बिकम an animal, there has to be minimum of cellular level of organization, then tissue, then organ system level. Okay, find out करें कैसे animal कहा जाएगा. symmetry, cell organization, nature of coelom, segmentation, and notochord. Scientists have classified animals into various groups. Let's understand each of these basic fundamental features in detail. Level of organization is the first basic fundamental feature that deals with the pattern of cell organization in an animal. There are 4 patterns of cell organization: cellular, tissue, organ, and organ system. 4 levels. Sponges exhibit a cellular level of organization where cell समंदर में कुछ खास ऑर्गेनिजम्स होते हैं जिनको हम लोग कहते हैं स्पॉन्जेस, करेक्ट? पोरीफेरंस जिसको बोलते हैं पोरीफेरा. क्या बोलेंगे? किंगडम पोरीफेरा, फाइलम पोरीफेरा, करेक्ट? तो फाइलम में हम जब भी बात करेंगे इसकी बात करेंगे एनिमल्स की, तो शुरुआत हम करेंगे सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन फ्रॉम वेयर विल स्टार्ट एनिमल्स. are loosely arranged. See, Tissue level of organization is more complex more complex. and is displayed in coelenterates. Coelenterates. Here,
The cells that perform the same function are arranged into tissues. टिश्यूज Organ level of organization is exhibited in members देखें, बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट मिला। सबसे पहले सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें सेल्स तो हैं, बहुत सारे सेल्स हैं, बट उनका प्रॉपर अरेंजमेंट नहीं है। सेल्स हैं, मल्टी सेल है, पहली कैटेगरी मिल गई टू बिकम एन एनिमल। सेल्स तो बहुत सारे हैं बट उनका प्रॉपर अरेंजमेंट नहीं है, दैट इज़ वाई दीज आर सेलुलर लेवल ऑर्गेनाइजेशन। अब आगे देखें, थोड़ा सा एवोल्यूशन हुआ, ये एवोल्यूशन की कैटेगरीज में चल रहा है। पहले सेलुलर लेवल होते हैं, फिर टिश्यू लेवल आते हैं, फिर ऑर्गन लेवल आते हैं, फिर ऑर्गन सिस्टम बन जाते हैं। हमारी बॉडी क्या है, पूरी तरह से इवॉल्व है, और भी एवोल्यूशन होते रहेंगे तो और भी डिफरेंसेस और भी चेंजेस वेरिएशंस आएंगे। पहले देखें तो सेलुलर लेवल का सिंपली मतलब हुआ सेल्स तो हैं लेकिन डिफाइंड नहीं है कौन सा फंक्शन करना है। टिश्यू का मतलब हुआ मान लो 3-4 टाइप की सेल्स हैं और उन्होंने डिफाइन होके एक पर्टिकुलर कैलस एक ऐसा बना दिया, पाउच बना लिया, उन्होंने अपना एक पर्टिकुलर फंक्शन किया। कुछ टाइप की सेल्स हैं, इन्होंने कुछ डिज़ाइन ऐसा बनाया, इन्होंने अपना अलग फंक्शन किया। तो कई सारी सेल्स मिलके अलग अलग फंक्शन करना शुरू कर दें, यानी बोल दें ग्रुप ऑफ सेम टाइप ऑफ सेल्स दैट परफॉर्म फंक्शंस, सिमिलर फंक्शंस, तो क्या बोलेंगे, टिश्यूज़। समझ गए? ऐसे सेल्स जो कंबाइन हो जाए और एक जैसा फंक्शन करें तो उनको क्या बोल देंगे, टिश्यूज़ करेंगे। याद रखेंगे, सेलुलर के ऊपर आएगा टिश्यूज़, यानी ग्रुप ऑफ सेल्स बोलेंगे। करेक्ट? आगे देखें, of platyhelminthes and other higher phyla. Here, the tissues are grouped to form organs, and each organ performs a particular function. The last cell pattern is the organ system level of organization. Here, the organs are associated with one another to form a functional system, where each system performs a specific physiological function. स्पेसिफिक। Animals like जब भी बोला जाएगा स्पेसिफिक फिजियोलॉजिकल फंक्शन, तो स्पेसिफिक का मतलब हुआ कई सारे टिश्यूज़ मिलकर क्या बनाएंगे, कई सारे टिश्यूज़ मिलकर क्या बना रहे होते हैं, एक फंक्शन कर रहे होते हैं। ध्यान समझें, यहाँ पे देखें, हमारा ये इतना जो माउथ पार्ट है इनका अलग फंक्शन हो गया, ठीक है। ये देखो, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक जो पूरा चल रहा है इसको बोल देते हैं एलिमेंट्री कैनाल। ये पूरा एलिमेंट्री कैनाल समझ लें, यहाँ से ये माउथ पार्ट जैसे उसको बोलेंगे बकल कैविटी, तीत, सब कुछ आ जाएगा। इनके फंक्शन है देखो अलग अलग, ये खूब सारे पार्ट्स बन गए, ये पूरा अलग ही ऑर्गन चल रहा है। यहाँ से यहाँ तक इनका फंक्शन है, इनका फंक्शन है, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा एक अलग ही फंक्शन है डाइजेशन का। देखो ध्यान से, यहाँ से माउथ से लेकर पूरा एनस तक ये डाइजेस्टिव सिस्टम बना दिया। एक दिखा रहे हैं कि लिम्फेटिक सिस्टम, लिम्फेटिक सिस्टम का भी काम होता है हमारे इम्यून सिस्टम के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, इम्यूनिटी देने के लिए। एक अगर नर्वस सिस्टम, हमारी बॉडी के जितने भी रिफ्लेक्सेस हैं, ब्रेन से लेकर स्पाइनल कॉर्ड चल रही है, ब्रेन प्लस स्पाइनल कॉर्ड, ये क्या बनाएगा, हमारे बॉडी के रिफ्लेक्सेस, राइट। ये तो हमें दिखाता है हम कॉन्शियस हैं कि नहीं है। तो ये देखो सारे के सारे फंक्शंस, और भी हम जोड़ सकते हैं यहाँ पर, रेस्पिरेटरी बना देंगे, राइट। रेस्पिरेशन के लिए हमारे पास सिस्टम निकल आएगा तो क्या बोल देंगे, रेस्पिरेटरी सिस्टम। तो अलग अलग ऑर्गन्स मिलके अलग अलग बॉडी पार्ट्स को अलग अलग एक सिस्टम बना दें तो क्या बोलेंगे, ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गन सिस्टम। और जब सारे ऑर्गन सिस्टम एक साथ कंबाइन हो जाएं तो उसे क्या बोल देते हैं, अ कंप्लीट बॉडी, अ कंप्लीट कॉम्प्लेक्स बॉडी। आगे देखें इसे, system performs a specific physiological function. Animals like annelids, ये देखें, arthropods, mollusks, echinoderms, and chordates exhibit this level of organization. Organ systems can also differ in complexity in various animal groups. For example, platyhelminthes have an incomplete digestive system, इनकम्प्लीट। where a single opening outside the body serves as both the mouth and the anus. देखो ये बहुत अच्छा एग्जांपल दिए, प्लेटिहेल्मिन्थेस में माउथ और एनस एक ही ऑर्गन काम कर रहा है, तो कॉम्प्लेक्स तो हुआ नहीं। जबकि हमारी बॉडी में क्या है, माउथ अलग है और एनस बिल्कुल अपोजिट साइड है। Whereas humans have a complete digestive system that has two openings, a mouth and an anus. You will also find two types of circulatory systems in animals, open and closed. सर्कुलेशन। Symmetry is another feature by which animals are classified. They can be asymmetrical, like sponges, कोई सिमेट्री ना हो जहाँ पर, or have radial symmetry, रेडियल सिमेट्री,
like coelenterates, आइए दिखाते हैं कैसे। ctenophores, and echinoderms. इकाइनोडर्म्स। However, most animals like annelids and arthropods have bilateral symmetry. देखें, सिमेट्री 3 टाइप की दिखाई यहाँ पर। कैसे दिया है, ध्यान से देखो। जब भी बोलेंगे, देखो सिमेट्री में हमने बोल दिया एक तो टर्म आया एसिमेट्रिक। क्या लिख दिया? एसिमेट्रिक। ए सिमेट्रिक मतलब नो सिमेट्री। इस पॉइंट को समझो। हम एनिमल्स को सिमेट्री के हिसाब से डिवाइड कर सकते हैं। ऐसे एनिमल जो सिमेट्रिक हैं नहीं, ठीक है। दूसरा हमने लिया टर्म रेडियल सिमेट्री। क्या लिया? रेडियल। रेडियल मीन्स ऐसे ऑर्गेनिज्म, सपोज करिए हमने एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है ओ शेप का, इसको हम चाहे यहाँ से कट करें बीचों बीच तो भी हाफ पार्ट हुए, इसको हम यहाँ से कट करें तो भी हाफ पार्ट हुए दोनों तरफ, इसको हम चाहे जहाँ से। दोज ऑर्गेनिज्म विच आर बीइंग कट in between they form two equal halves, these are called organism or animals having radial symmetry। और ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं, सीधे सीधे एग्जांपल ह्यूमंस का ले लो। हमारी बॉडी को हम केवल ये सपोज करो एक ह्यूमन बॉडी है, मैं ह्यूमन का स्ट्रक्चर एक सिंपली बना दे रहा हूँ। यहाँ पर ध्यान से देखो, ये सामने से हम ह्यूमन स्ट्रक्चर बना रहे हैं ऐसे, करेक्ट। ये देखो, ये ह्यूमन बॉडी है सपोज करो। ह्यूमन बॉडी को अगर स्प्लिट किया जाए 2 पार्ट में तो कैसे करेंगे? ये देखें, ये ह्यूमन बॉडी है, सिंपली ध्यान से देखो, ये मैंने 6 पैक बना दिए इसके, बहुत अच्छे से देखेंगे। ह्यूमन बॉडी को केवल ये सिमेट्री कर सकते हो, इतना सिमेट्री। तो हम क्या हैं? हम लोग वी आर बाइलेटरल सिमेट्री। तो ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनको हम केवल एक कट करने के बाद 2 इक्वल हाफ इधर इक्वल है, हाफ इधर इक्वल है, करेक्ट। तो क्या बोल दिए? बाइलेटरल सिमेट्री। तो 3 टाइप में आपको एनिमल्स को डिफाइन करना होता है सिमेट्री वाइज। एसिमेट्रिकल, रेडियल सिमेट्रिकल, बाइलेटरल सिमेट्रिकल। बाइलेटरल मीन्स जिनको हम केवल 2 इक्वल पार्ट्स में कर सकते हैं। तो सिमेट्री के अकॉर्डिंग भी एनिमल्स को डिफाइन किया गया है। अभी आगे देखें। Cell organization is the next feature used for classification. There are 2 types of cell organization, diploblastic and triploblastic. इसे देखें, जब हम डिप्लोब्लास्टिक की बात करते हैं, डिप्लोब्लास्ट मीन्स 2। देखो ये हम टर्म बेसिकली बात कर रहे हैं एम्ब्रियोलॉजी की। एम्ब्रियोलॉजी हमें क्या सिखाता है? हम एम्ब्रियोलॉजी में ये सीखते हैं कि हमारी बॉडी बेसिकली कैसे स्टार्ट हुई है, राइट। हमारे बॉडी में कौन से लेयर्स बने पहले। देखें, ये हमारा एम्ब्रियो हो, जिसको आप बात करते हैं एम्ब्रियो। ज़रा समझें क्या है ये। इन्होंने दिखाया, हाँ भाई सर्कुलेटरी सिस्टम, डिप्लोब्लास्टिक, इसका मतलब समझो। सपोज करो हम अपने एम्ब्रियो फॉर्म में है। एम्ब्रियो का क्या मतलब होता है? एम्ब्रियो मतलब हम बिल्कुल जाइगोट से कुछ सेल के स्ट्रक्चर बन गए और हम क्या बना रहे थे? एम्ब्रियो। कैसे बना रहे हैं इसे ध्यान से देखेंगे अच्छे से। देखें, एम्ब्रियो कैसे बनता है बेटा? ध्यान से देखो। सपोज करो जाइगोट बना था। जाइगोट क्या था? जब हमारे फादर का स्पर्म और मदर का ओवा अटैच हुआ था, जाइगोट बना था, सिंगल सेल बन गया था। उसके बाद खूब सारी सेल्स आई थी, तो क्या बन गए थे? इसी जाइगोट से मल्टी सेलुलर क्या बन गया था बेटा? ये बन गया था, ये देखें, ये क्या बन गया था? ये मल्टी सेलुलर स्टेज बन गई थी। 32 सेल स्टेज, 16 स्टेज है, मॉड्यूला, ब्लास्टुला, गैस्ट्रुला आप पढ़ते होंगे। फिर एक स्टेज आती है जहाँ पर एक बनता है एम्ब्रियो। ये बेसिकली एम्ब्रियो बन गया, एम्ब्रियोजेनेसिस। जाइगोट से पूरा फीटस बनाना है तो एम्ब्रियोजेनेसिस, ठीक है। तो एक ऐसी स्टेज आती है जहाँ पर यहीं पर, राइट, एक स्टेज आएगी ऐसे, इसमें 2 लेयर बन जाती हैं, आउटर लेयर और एक बनेगी अंदर की लेयर। ध्यान से देखेंगे बात को। आउटर लेयर को बाद बोल देते हैं एक्टोडर्म और अंदर को बोल देते हैं एंडोडर्म। ध्यान सुनना। और बीच में कोई गैप नहीं रहता तो उसको हम लोग बोल देते हैं कुछ नहीं। समझ गए? बीच में कोई गैप नहीं, बस 2 लेयर का हमारा एम्ब्रियो बनता है, उसको बोलते हैं डिप्लोब्लास्टिक। एवोल्यूशन होते होते, समझ गए, हर ऑर्गेनिज्म का एम्ब्रियोजेनेसिस अलग अलग है। कुछ ऑर्गेनिज्म हैं जो डिप्लोब्लास्टिक कहे जाते हैं और कुछ ऑर्गेनिज्म हैं जो ट्रिप्लोब्लास्टिक कहे जाते हैं, बिकॉज ऑफ द डर्मल लेयर्स। दीज आर कॉल्ड डर्मल लेयर्स। वाई डर्मल लेयर्स? इन द एम्ब्रियो द लेयर्स आर बीइंग कॉल्ड डिप्लोब्लास्टिक और आर कॉल्ड ट्रिप्लोब्लास्टिक। ये डिस्कशन इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखेंगे इसे। ट्रिप्लोब्लास्टिक और ट्रिप्लोब्लास्टिक समझें। जब ट्रिप्लोब्लास्टिक का नाम देंगे तो वहाँ पे क्या होगा? एम्ब्रियो में, एम्ब्रियो के अंदर 2 लेयर होंगे, समझ गए। बाहर की लेयर एक्टो और अंदर की लेयर एंडो। जब हम ट्रिप्लोब्लास्टिक की बात करेंगे, एडवांस एनिमल्स में होता है, तो बीच में एक लेयर और आ जाएगी, इसको क्या बोल देंगे? ट्रिप्लोब्लास्टिक। इसको बोलते हैं बेटा
मीजोडर्म। तो यहाँ पे क्या आ गया, एक्टो, ये बीच में आ गई मीजो, और ये अंदर क्या थी, एंडो। करेक्ट। तो ये डिप्लोब्लास्टिक, और इसको क्या बोल दिया, ट्रिप्लोब्लास्टिक। इसको याद रखेंगे, डिप्लोब्लास्टिक और ट्रिप्लोब्लास्टिक। इससे सीधे क्वेश्चन बन जाते हैं कि हाउ विल यू क्लासीफाई एनिमल्स विद द हेल्प ऑफ डर्मल लेयर्स। तो क्या बोलेंगे, एम्ब्रियोजेनेसिस के बेसिस पे। दीज आर कॉल्ड एम्ब्रियोजेनेसिस बेसिस। समझें इसे। अब ऑर्गेनिज्म की बात करेंगे, हमारा नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि कैसे ऑर्गेनिजम्स को और हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं, मीन्स ऑन द बेसिस ऑफ दीज लेयर्स। और वो लेयर्स कब डेवलप होंगी, लेयर्स आएगी एक सीलोम बनाएगी। जैसे ही मीजोडर्म डेवलप हो जाएगा, हम सिखाएंगे कि मीजोडर्म क्या होता है, राइट, एंडोडर्म क्या होता है और एक्टोडर्म क्या होता है।